धमतरी के गंगरेल बांध में डूबने से एक नीलगाय की मौत होने का मामला सामने आया है। सूचना मिलने पर धमतरी वन परिक्षेत्र के रेंजर, डिप्टी रेंजर सहित कर्मचारी मौके पर पहुंचे हैं। वहीं वन विभाग द्वारा नीलगाय के शव को बाहर निकाला गया, जिसका पोस्टमार्टम कराया जाएगा। डिप्टी रेंजर राकेश तिवारी ने बताया कि नीलगाय का शव डुबान क्षेत्र से बह कर आया है। कहा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत का कारण पता चल पाएगा।